हेलो गाइस, स्वागत है आपका स्टडी सर्विस में। और आपको जो है एक इम्पॉर्टेंट नोटिफिकेशंस के बारे में इन्फॉर्म करना था। सो अभी मैं जो है बता देती हूँ आपको कि आपका जो पोस्ट कोड 817 जो पोस्ट कोड था जिसके लिए आपका टाइपिंग टेस्ट था, ठीक है, उसके लिए जो है नोटिफिकेशंस देखने को मिली है। देखिए आज ही जारी की गई है 26/8/2021 को जो है आज ही यानी कि 26/8/2021 को जारी की गई है। इसमें कहा गया है कि जो भी आपका पोस्ट कोड 817 वाला टाइपिंग टेस्ट था, जो आपका जूनियर ऑफिस असिस्टेंट JOAIT पोस्ट कोड 817 कोड जो था, वो 27 तारीख से जो 5 तारीख तक जो आपके होने वाले जितने भी टाइपिंग के जो टेस्ट थे वो पोस्टपोन कर दिए गए हैं। कब तक किए गए हैं? जब तक नेक्स्ट ऑर्डर नहीं आता है तब तक इसको पोस्टपोन कर दिया गया है। तो गाइज आपके लिए जो है आपको और भी टाइम मिल गया है, जो भी आप टाइपिंग कर रहे हैं तो अच्छे से टाइपिंग करिए। और आई होप कि आप सभी जो भी नोटिफिकेशन सुन रहे हैं और जो भी जिनका भी टेस्ट क्लियर हुआ है, जिनका भी टेस्ट है टाइपिंग का, आई होप उन तक ये नोटिफिकेशन पहुंच गई होगी। सो गाइज इसी तरह से जो है स्टडी सर्विसेज के साथ बने रहिए। और 8 बजे जो है हिमाचल प्रदेश के MCQs टेस्ट है, तो आप जो है लाइव 8 बजे मेरे साथ हिमाचल के MCQs को सॉल्व कर सकते हैं। थैंक यू सो मच, मिलते हैं 8 बजे की क्लास में।